हेलो एवरीवन, मैं हूँ नीलिमा और मेरे चैनल कैश किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे चीज़ गार्लिक ब्रेड, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही जल्दी बन जाती है। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो कैश किचन को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको मेरी फ्यूचर वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। चीज़ गार्लिक ब्रेड बनाने के लिए हमें चाहिए बटर 2 टेबलस्पून, लहसुन की कलियाँ 4, ग्रेट किया हुआ मोज़रेला चीज़ 1/4 कप। यहाँ पर मैंने अमूल का चीज़ यूज़ किया है, आप चाहें तो कोई भी कंपनी का मोज़रेला चीज़ ले सकते हैं। मिक्स्ड हर्ब्स सीजनिंग के लिए आप इसकी जगह ऑरिगेनो का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। वाइट ब्रेड 2 पीस। सबसे पहले ओखली में लहसुन की कलियाँ डालें और इसे क्रश कर लें। आप चाहें तो लहसुन ग्रेट भी कर सकते हैं। आप चाहें तो कैश किचन को इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। अब क्रश की हुई लहसुन की कलियों को बटर में अच्छे से मिक्स कर लें। अब ब्रेड की स्लाइसेस लें और उसमें बटर को अच्छे से स्प्रेड कर दें। मिक्स्ड हर्ब से सीजनिंग कर दें। अब इसके ऊपर चीज़ को डाल दें। आप चाहें तो कैश किचन को इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। एक नॉन स्टिक पैन को लो फ्लेम पर गरम कर लें। पैन पे बटर डालकर थोड़ा सा ग्रीस कर लें। आप चाहें तो बटर ना भी डालें। अब इसमें ब्रेड रख दें। और ढक्कन से कवर कर दें जब तक कि चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। चीज़ को मेल्ट होने में लगभग 2 मिनट लगेंगे। अब पैन का ढक्कन हटाएं। देखिए चीज़ कितने अच्छे से मेल्ट हो गया है। आप चाहें तो मिक्स्ड हर्ब की सीजनिंग वापस से कर सकते हैं। लीजिए, यम्मी चीज़ी गार्लिक ब्रेड तैयार है। अपने पसंद के अनुसार पीसेस को कट कर लें। देखिए कितना चीज़ी और यम्मी लग रहा है। इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लें। आप चाहें तो इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। इन्हें गर्मा गर्म सर्व करें और इसके मज़े लें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। थैंक यू।